Hello everyone, how are you? Hope you are doing good. Okay, so आज हम एक नया चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं. चैप्टर का नाम है मार्केट, विच इज चैप्टर 6 इन योर 11th स्टैंडर्ड इकोनॉमिक्स गुजरात बोर्ड टेक्स्ट बुक. ओके, सो ये वर्ड सुनते ही आपके दिमाग में कौन कौन से विचार आ गए, क्या क्या विजुअलाइजेशन आपने सोच लिया? सर, वेजिटेबल मार्केट, खंडेराव मार्केट, शुक्रवाड़ी, मंगल बाजार, ये सारी चीज आपके दिमाग में आ गई. कई लोगों ने शॉपिंग मॉल्स के बारे में सोचा होगा. सो ये जितने भी आपके विचार आए हैं आपके दिमाग में वो एकदम सही है. मार्केट का मतलब वो सारी चीजें ही हैं जो अभी इस वक्त आप विजुअलाइज कर रहे हो, ठीक है? बट फ्रॉम इकोनॉमिक्स पॉइंट ऑफ व्यू मार्केट विल बी स्लाइटली डिफरेंट. सीधी सी बात है, हमने जो कुछ भी टर्म्स इकोनॉमिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखे हैं वो थोड़े डेप्थ में ही होते हैं. सो आपने जो सोचा वो बिल्कुल गलत नहीं है, सही है, लेकिन उसी को जब हम पॉइंट वाइज देखेंगे तो थोड़ी और क्लैरिटी हमको मिलेगी और हम ये भी समझ लेंगे कि जनरल मीनिंग ऑफ मार्केट क्या और इकोनॉमिक्स में मार्केट क्या. सो लेट अस स्टार्ट विद द इंट्रोडक्शन. यस, ऑन योर स्क्रीन, जनरली अ प्लेस वेयर देयर इज परचेस एंड सेल ऑफ कमोडिटीज एंड सर्विसेज इज कॉल्ड अ मार्केट. जनरली अ प्लेस मतलब मार्केट का संबंध जनरल टर्म्स में एक ऐसी जगह से होता है जहां पे क्या होता हो, परचेस एंड सेल किसका, कमोडिटीज का और सर्विसेज का. लेकिन ये तो बहुत ही जनरल टर्म्स में हो गया. देखो लिखा है ना, जनरली. ओके, सो इसी जनरल मीनिंग को समझने के लिए हम एक वीडियो देखेंगे जो आएगा आपकी स्क्रीन पे. सेवरल मिलेनिया बिफोर मैनकाइंड स्लोली स्टार्टेड टू चेंज इट्स नोमैडिक बिहेवियर टू अडॉप्ट land cultivation and food production processes. Based on soil, temperature and moist conditions, people cultivated several foods in various places. In some places, people developed figs, while in some other places, they grew potatoes and in some other places, they cultivated rice. At the same time, it was observed that different people ate different varieties of food. Hence, in order to exchange foods with one another, they needed a common platform. As a result, the terms market and marketing came into being. In this topic, let us discuss the concepts and definitions of market and marketing in detail. Concepts and definitions of market. The word market is derived from the Latin word mercatus, which refers to merchandise or a place where a business is conducted. It also refers to some other entities such as a building or a place where commodities are bought and sold regularly. Example, a supermarket. Potential buyers and vendors of a commodity. Example, the cotton market. Potential buyers and vendors of a country. Example, the Indian market. An organization that facilitates the exchange of commodities. Example, the Bombay Stock Exchange. In simple words, two humans and a goose alone can make a market. In India, the market is also called haats, paints, bazaar, etc. At a global level, the market is defined in several ways. Some of them are, a market is a circle within which the price-deciding forces operate. A market is an area within which the demand and supply forces come together to create a single price. The term market not only refers to a place where commodities are simply bought and sold, but also the region where sellers of the same product meet together and fix a common price. A market refers to a social institution that facilitates the exchange of commodities between buyers and sellers. The American Marketing Association has defined market as the collective demand of potential buyers for a service or product.
the father of modern marketing, Philip Kotler, has defined the market as the area for potential exchanges. In general, market is a communication platform between the buyers who want to exchange their money for products or service and the sellers who wish to exchange their product or service for money. This is the ultimate concept of market. तो क्या सीखा आपने इस वीडियो से? देखा अलग अलग लोगों के कितने अलग अलग विचार होते हैं, उनके हिसाब से मार्केट अलग अलग तरह से डिफाइन किया गया. सो उस वीडियो को देख के इतना तो मालूम पड़ गया होगा कि ह्यूमन बींग्स ने अपना जो तौर तरीका है जीवन जीने का वो चेंज किया. पहले वो नोमैडिक लाइफ जीते थे, बाद में उनको एक जगह बसने का उन्होंने सोचा, वहां पर एक पर्टिकुलर टाइप का प्रोडक्शन उन्होंने शुरू किया ऑफ वीट, राइस, अनियंस, पोटैटो एक्सेट्रा. और फिर उन सब ने एक जगह पे आके अपने अपने रिस्पेक्टिव प्रोडक्ट को एक्सचेंज किया, क्योंकि उन्हें एक ऐसे प्लेटफॉर्म की जरूरत थी. तो वही प्लेटफॉर्म क्या बना? मार्केट बना. और धीरे धीरे ये मार्केट और ऑर्गेनाइज होता गया, अलग लेवल पे चला गया. और इसीलिए हमें इस मार्केट को समझना जरूरी हो गया. ये मार्केट वर्ड इतना इंपॉर्टेंट है आज की तारीख में कि उस पे आपकी इकोनॉमिक्स टेक्स्ट बुक में एक पूरा चैप्टर बना डाला. और इसी के बारे में इस पूरे चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं. बिकॉज एनी बिजनेस हैपन्स, इट हैपन्स इन द मार्केट. ओके, नाउ लेट अस सी फर्दर. बट इन इकोनॉमिक्स मार्केट हैज एन एक्सटेंसिव मीनिंग. इकोनॉमिक्स में हर वर्ड को वो लोग चीर फाड़ के बड़ा कर देते हैं और डिटेल में समझते हैं. ये इकोनॉमिक्स की बहुत ही पुरानी बीमारी है, तो हमें भी उसको उनके पॉइंट ऑफ व्यू से समझना पड़ेगा. सो फर्स्ट लेट अस सी द डेफिनेशन एज पर इकोनॉमिक्स. इट इज अ सिस्टम. बेटा क्या है वो? सिस्टम है. सिस्टम, सिस्टम मतलब ऑर्डर ऑफ थिंग्स हैपनिंग इज फिक्स्ड इन अ सिस्टम. जैसे हर रोज सुबह उठ के जो जो काम आपको करने हैं वो फिक्स है, तो वो एक सिस्टम है. व्हीकल को स्टार्ट करना, तो उसकी भी एक सिस्टम है. अगर व्हीकल खराब हो जाए तो रिपेयरिंग में क्या क्या चेक करना, उसका भी एक सिस्टम है. प्लांट्स को अगर आप ग्रो कर रहे हैं तो उसका भी एक सिस्टम है. गॉट इट? सो वी पीपल आर लिविंग इन अ सोसाइटी, और वी कैन से दैट वी पीपल आर लिविंग इन अ वर्ल्ड मेड ऑफ सर्टेन रूल्स एंड रेगुलेशंस, एंड दीज रूल्स एंड रेगुलेशंस आर मेड विद द इंटेंट टू सिंप्लीफाई थिंग्स. तो इसीलिए मार्केट क्या है? इट इज नॉट अ प्लेस, इट इज अ सिस्टम. मतलब मार्केट का किसी प्लेस से कोई संबंध नहीं है, जगह कोई इंपॉर्टेंस नहीं रखती एज फार एज मार्केट इज टेकन इन टू कंसिडरेशन. सो इकोनॉमिक्स ने क्या बोला? इट इज नॉट अ प्लेस, इट इज अ सिस्टम. ओके, चलो. थ्रू विच, ये कैसा सिस्टम है, इसमें क्या होता है? थ्रू विच द बायर्स एंड सेलर्स कम इन टू डायरेक्ट और इनडायरेक्ट कॉन्टैक्ट. सो दो लोग यहां पे बहुत इंपॉर्टेंट है, एक बायर और दूसरा सेलर. बायर वो जो कमोडिटीज खरीदता है और सेलर वो जो कमोडिटीज बेचता है, ये तो हमें मालूम है. सो दो लोग बहुत इंपॉर्टेंट है. कौन? एक जिसको खरीदने की इच्छा है और दूसरा जिसको बेचने की इच्छा है. दोनों ही प्रेजेंट होने चाहिए तो ही वो एक मार्केट में कन्वर्ट हो सकेगा. ओके, चलिए अब आगे पढ़ते हैं. क्या लिखा है? कम इनटू डायरेक्ट और इनडायरेक्ट कॉन्टैक्ट. तो ये जो आप देख रहे हैं दो लोग फेस टू फेस एक दूसरे के सामने आए, तो बेटा ये कौन सा कॉन्टैक्ट है? डायरेक्ट कॉन्टैक्ट है. आजकल कोविड के केस में ऐसे इतनी नजदीकी बनाना थोड़ा रिस्की है, लेकिन नॉर्मल सर्कमस्टेंसेस में व्हेन यू वर मीटिंग दैट पर्सन फेस टू फेस, इट बिकम्स विच कॉन्टैक्ट? डायरेक्ट कॉन्टैक्ट. या फिर अगर ऐसा कॉन्टैक्ट हमें नहीं करना है तो आजकल हम इनडायरेक्ट कॉन्टैक्ट से भी काम चला लेते हैं. वी कम इन टू कॉन्टैक्ट विद द अदर पर्सन थ्रू मोबाइल फोन.
अब ये मोबाइल फोन में SMS है, WhatsApp है, ईमेल है, ऑनलाइन शॉपिंग है, बहुत सारी वेबसाइट्स पे जाके हम ऑर्डर प्लेस कर देते हैं और घर बैठे बैठे हमें सामान मिल जाता है. सो ऑल दीज आर फैसिलिटीज विच वी हैव क्रिएटेड टू एस्टैब्लिश कॉन्टैक्ट बिटवीन बायर्स एंड सेलर्स. तो खाली बायर सेलर होंगे लेकिन वो एक दूसरे का कॉन्टैक्ट नहीं करेंगे तो नहीं चलेगा. उनको कॉन्टैक्ट में आना है. कैसे? डायरेक्टली ऑन योर लेफ्ट साइड फेस टू फेस, और इनडायरेक्टली ऑन योर राइट साइड थ्रू एनी मॉडर्न टूल्स ऑफ कम्युनिकेशन. ओके, फिर देखो ये कॉन्टैक्ट में क्यों आएंगे, तो आगे पढ़ो. विथ ईच अदर, है ना, कॉन्टैक्ट भी उन्हें एक दूसरे का करना है, बायर को सेलर का और सेलर को बायर का. अगर एक बायर दूसरे बायर का कॉन्टैक्ट करेगा तो मार्केट नहीं है, एक सेलर दूसरे सेलर का कॉन्टैक्ट करेगा तो भी मार्केट नहीं है. मान लो एक मार्केट में 10 सेलर हैं, वो 10 के 10 बेचने आए हैं और वो एक दूसरे का कॉन्टैक्ट करेंगे कि मुझे ये बेचना है, तो दूसरा क्या बोलेगा, मुझे फलाना बेचना है. तीसरा बोलेगा मुझे ढिमका बेचना है, मुझे ए बेचना है, मुझे बी बेचना है. सो वो बेचने वाले ही अगर कॉन्टैक्ट में आ रहे हैं तो काहे का मार्केट, बिकॉज ओनली सेलर्स आर देयर, बायर तो कोई है ही नहीं. और मान लो अगर मंगल बाजार मंगलवार को ही खुलता है तो मंडे वेडनेसडे थर्सडे फ्राइडे सैटरडे संडे वो बाजार बंद रहेगा. खाली एग्जांपल दे रहा हूं. ओके, पुराने जमाने में ऐसा होता था, हफ्ते में एक ही दिन ट्रेड होता था, तो तब बहुत सारे बायर्स अगर उस जगह पे चले जाएं लेकिन वहां पे कोई सेलर ना मिले तब भी क्या वो मार्केट बनेगा, नहीं बनेगा, क्योंकि बायर को सेलर का कॉन्टैक्ट करना है और सेलर को बायर का कॉन्टैक्ट करना है. दीज टू पीपल शुड कम इन कॉन्टैक्ट विथ ईच अदर, नॉट विद इन देमसेल्व्स. ओके फाइन, फिर आगे देखो पर्पस क्या है कॉन्टैक्ट का. फॉर द पर्पस ऑफ बाइंग एंड सेलिंग ऑफ गुड्स एंड और सर्विसेज. सो हम सामने वाले के साथ कोई भी इकोनॉमिक एक्टिविटी करेंगे तो हमारा दो मकसद हो सकता है. अगर हम बायर हैं तो वी आर देयर फॉर बाइंग, और अगर हम सेलर हैं तो वी आर देयर फॉर सेलिंग. बट वॉट, गुड्स और सर्विसेज और बोथ? ऐसा किसने बोला कि मैं खाली गुड्स ही खरीद सकता हूं या खाली सर्विस ही खरीद सकता हूं, मैं वहां पर दोनों खरीदने गया. सो हो सकता है. सो गुड्स मतलब टेंजिबल विच यू कैन सी टच एंड फील, वी हैव ऑलरेडी सीन दैट इन चैप्टर 2 इकोनॉमिक टर्म्स. और सर्विसेज मतलब इनटेंजिबल, जो दिखाई नहीं देती. ओके, सो गुड्स एंड सर्विसेज को खरीदने का या बेचने का इरादा हो सकता है ऑफ द बायर एंड सेलर, और इस इरादे से ही वो एक दूसरे का संपर्क करते हैं. दे कम इन टू कॉन्टैक्ट विथ ईच अदर फॉर द पर्पज ऑफ बाइंग एंड सेलिंग गुड्स एंड और सर्विसेस. क्लियर? अच्छा, अब ये गुड्स एंड सर्विस किसी को बेचनी है, किसी को खरीदनी है, तो उसके लिए क्या नक्की होना चाहिए बेटा? प्राइस नक्की होना चाहिए. अल्टीमेटली हम ये सब एक्टिविटीज किस पर्पस के लिए कर रहे हैं? पैसों के लिए कर रहे हैं. सो गुड्स एंड सर्विसेज का क्या नक्की होना चाहिए? प्राइस. समथिंग दैट इज पेएबल बाय द बायर एंड समथिंग दैट इज रिसीवेबल बाय द सेलर. तो देखो लिखा है आगे, फॉर अ प्री डिटरमाइंड प्राइस इज नोन एज अ मार्केट. अब पूरी डेफिनेशन को एक साथ पढ़ो. अ सिस्टम थ्रू विच बायर्स एंड सेलर्स कम इन टू डायरेक्ट और इनडायरेक्ट कॉन्टैक्ट विथ ईच अदर फॉर द पर्पज ऑफ बाइंग एंड और सेलिंग वॉट, गुड्स एंड और सर्विसेज. फॉर वॉट? फॉर अ प्री डिटरमाइंड प्राइस इज नोन एज अ मार्केट. ठीक है, अब इस डेफिनेशन को आपको अच्छे से लर्न कर लेना है, तो एक दो बार दोहराओ मेरे साथ. व्हाट इज अ मार्केट? अ सिस्टम थ्रू विच बायर्स एंड सेलर्स कम इनटू डायरेक्ट और इनडायरेक्ट कॉन्टैक्ट विथ ईच अदर
for the purpose of buying and or selling what? Goods and services for a predetermined price is known as market. ठीक है, तो पहला वर्ड हमने अंडरलाइन क्या किया, सिस्टम। दूसरा, बायर्स एंड सेलर्स, उनके बीच में डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट कॉन्टैक्ट, काय के लिए, बाइंग एंड सेलिंग ऑफ व्हाट, गुड्स एंड सर्विसेज, फॉर व्हाट, प्रीडिटरमाइंड प्राइस इज नोन एज अ मार्केट। ये डेफिनेशन को लर्न करना इसीलिए जरूरी है क्योंकि कैरेक्टरिस्टिक्स सारी की सारी इस डेफिनेशन में छुप के बैठी हुई है, हमें इन्हें निकालना है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। टू सी द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मार्केट, लेट अस सी दैट। पॉइंट नंबर वन, न्यूमरस सेलर्स एंड बायर्स, बहुत सारे बेचने वाले और बहुत सारे खरीदने वाले मार्केट में होने चाहिए। जो बेचने गया वो सेलर, जो खरीदने गया वो बायर। फाइन, इट इज मैंडेटरी, मैंडेटरी मतलब कंपल्सरी, टू हैव बायर्स एंड सेलर्स ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज इन अ मार्केट। सो कैन मार्केट हैपन विदाउट बायर और सेलर और बोथ? तो ये बंदे ने क्या बोला, दैट्स नॉट पॉसिबल, इम्पॉसिबल टास्क है, क्योंकि मार्केट का अस्तित्व किसी जगह से नहीं है, बायर और सेलर के अस्तित्व से है। द प्रेजेंस ऑफ अ मार्केट इज नॉट बिकॉज ऑफ अ प्लेस, इट इज बिकॉज ऑफ प्रेजेंस ऑफ बायर्स एंड सेलर्स। ओके, चलिए आगे देखते हैं। पर्पसफुल एक्सचेंज मेड बाय देम इज द प्रोसेस ऑफ परचेज एंड सेल। बायर भी आया, सेलर भी आया, कौन से इरादे से, कौन से इंटेंशन से? बायर आया प्रोडक्ट को खरीदने के लिए, सेलर आया उस प्रोडक्ट को बेचने के लिए। दोनों जानबूझ के एक दूसरे के साथ कांटेक्ट में आ रहे हैं, काय के लिए, ताकि सेलर अपना प्रोडक्ट देकर पैसा हासिल कर सके और बायर पैसा देकर प्रोडक्ट को हासिल कर सके। ये क्या अपने आप हो रहा है, नींद में हो रहा है? नहीं, कॉन्शियसली हो रहा है, जीते जागते हो रहा है। जीते जागते बायर मार्केट पहुंचा, सेलर भी मार्केट पहुंचा, उनका इरादा है कि आज मुझे इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन करना है। सेलर सामान बेचने गया है, बायर सामान खरीदने गया है, लेन देन करनी है उनको, कॉन्शियसली करनी है, उनके दिमाग ने जागृत अवस्था में ये सब किया है। सो इट इज पर्पसफुल एक्सचेंज, अपने आप हो गया गलती से, ऐसा नहीं है, या बेहोशी की हालत में उन्होंने ऐसा किया, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जीते जागते पूरे होशो आवास में उन्होंने ये काम किया है। सो दैट वॉज इंटेंशनली डन एंड इट हैज टू बी डन, कोई उसमें प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, आगे, सच प्रोसेस अलाउस सेलर्स टू गेन मैक्सिमम प्रॉफिट एंड बायर्स टू गेन मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन फ्रॉम द प्रोडक्ट। तो सेलर की अगर हम बात करें तो उसका एक ही मानना है, देखो लिखा है, टू बी ऑनेस्ट विथ यू इट्स ऑल अबाउट मनी। सारी चीज मैं किसके लिए कर रहा हूं, पैसों के लिए कर रहा हूं। ऐसा कौन बोलेगा, सेलर बोलेगा बायर को कि वो मार्केट में क्यों है, फॉर मनी। एंड मनी मीन्स वॉट, ही वॉन्ट्स टू अर्न मैक्सिमम प्रॉफिट, क्योंकि हर सेलर क्या कर रहा है, बिजनेस, और बिजनेस को मिलती है इनकम, दैट इज रेवेन्यू। खाली रेवेन्यू नहीं होता ना, उसके पीछे उसका कॉस्ट भी तो होता है, और रेवेन्यू और कॉस्ट के सारे कंसेप्ट्स हमने चैप्टर 5 में अच्छे से देखे हैं। सो रेवेन्यू माइनस कॉस्ट विल गिव यू व्हाट, प्रॉफिट। और हर बिजनेसमैन मैक्सिमम प्रॉफिट घर लेके जाना चाहता है। सो ही और शी इज परफॉर्मिंग दिस फंक्शन फॉर मैक्सिमाइजिंग द प्रॉफिट्स। लेकिन अगर बायर की बात करें तो उसका इरादा मार्केट में जाने का कुछ और ही है, वो वहां पैसे कमाने नहीं गया, पैसे लुटाने गया है। तो ऐसा तो बायर के दिमाग में क्या है कि वो पैसे लुटा रहा है, क्योंकि पैसा देकर उसे एक प्रोडक्ट मिलेगा और वो प्रोडक्ट वो कंज्यूम करेगा,
कंजम्पशन के बाद उसको मजा आना चाहिए। और ये मजा क्या होता है? सेटिस्फैक्शन होता है फ्रॉम दैट प्रोडक्ट। ओके, सो व्हेनेवर यू एंड आई गो इन अ मार्केट एंड बाय अ स्पेसिफिक सेट ऑफ थिंग्स, व्हाट आर वी लुकिंग फॉर इन दोस थिंग्स? इट इज द अमाउंट ऑफ सेटिस्फैक्शन दैट वी आर लुकिंग फॉर। वी लुक फॉर मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन। छोटा मोटा होगा उसमें हमें इंटरेस्ट ही नहीं है भाई, मजा तो मैक्सिमम लेवल का ही आना चाहिए। सो बायर एंड सेलर्स बोथ हैव अ डिफरेंट पर्पस व्हेन दे एंटर द मार्केट। क्लियर? अब एक क्वेश्चन आएगा, सर ये दोनों के पर्पस अलग हैं तो इनके बीच में ट्रांजैक्शन कैसे होगा? तो जवाब ये बेटा, दोनों के पर्पस अलग हैं इसीलिए ट्रांजैक्शन होगा। तुम भी बेचने जाओगे, मैं भी बेचने जाऊंगा, तो बेचेंगे किसको? सो कोई तो होना चाहिए खरीदने वाला। सो पर्पस अलग हैं लेकिन एक प्रोडक्ट को लेकर कॉम्प्लीमेंट्री भी है, जरूरी भी है। अब एक और इसमें क्वेश्चन आगे अगर आपने सोचा तो वो ये आ सकता है, सेलर तो बेचना चाहेगा एट मैक्सिमम प्राइस क्योंकि उसको क्या करना है, प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना है, और बायर खरीदना चाहेगा एट लोएस्ट प्राइस। तो ये दोनों कॉन्ट्राडिक्ट कर गए, कॉम्प्लीमेंट नहीं कर रहे हैं, कॉन्ट्राडिक्ट हो रहा है, अपोजिट है। तो इसीलिए तो हमने चैप्टर 3 और 4 पढ़ा था, डिमांड एंड सप्लाई दोनों जिस जगह पे मिलेंगे उस जगह पे सेटलमेंट होगा ना। और ये आज के टॉपिक में भी हम डिटेल में देखने वाले हैं इन द पॉइंट्स टू कम। ओके, चलिए तो आगे बढ़ते हैं। पॉइंट नंबर 2, गुड्स एंड सर्विसेज। ओके, मतलब क्या? इट इज नेसेसरी दैट देर आर गुड्स एंड सर्विसेज अवेलेबल अकॉर्डिंग टू द डिमांड। मतलब बायर वहां पर पहुंचा अंडा खरीदने, लेकिन सेलर क्या बेच रही है? पाइनएप्पल। तो ऐसा चलने वाला नहीं है, बायर जो मांगे वही गुड्स एंड सर्विसेज सेलर को प्रोवाइड करने पड़ेंगे। अब इसके लिए गुड्स एंड सर्विसेज का मार्केट में होना जरूरी है तो ही वो मार्केट बनेगा, क्योंकि बायर भी है सेलर भी है लेकिन गुड्स एंड सर्विसेज ही नहीं है तो काहे का मार्केट। सो मार्केट को मार्केट बनाने के लिए डेफिनेशन में जितनी भी चीजें हैं सबकी सब प्रेजेंट होनी चाहिए। ओके, आगे देखते हैं। प्रोड्यूसर्स एंड सेलर्स प्रोवाइड गुड्स एंड सर्विसेज ऑफ वेरियस टाइप्स एंड फॉर्म्स, दे ट्राई टू अट्रैक्ट द बायर्स टूवर्ड्स देम। सीधी सी बात है, आप कहीं पर भी जाते हैं मॉल में, सो वो हमेशा आपको अट्रैक्ट करने की कोशिश करते हैं बाय प्लेसिंग सो मेनी कॉमोडिटीज इन दोस कैबिनेट्स। यस और नो? अलग अलग कैबिनेट्स में अलग अलग कॉमोडिटीज रखी होती हैं, वो भी एकदम आकर्षित ढंग से, बिकॉज दे वॉन्ट टू अट्रैक्ट द अटेंशन ऑफ द बायर्स। बायर्स को अंदर जाते ही फील हो जाना चाहिए कि वो एक ऐसी जगह पे आया जहां पे बहुत सारे प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं। सो प्रोड्यूसर्स एंड सेलर्स विल डेमोन्स्ट्रेट द गुड्स और प्रोडक्ट्स इन सच अ वे दैट द बायर इज गेटिंग अट्रैक्टेड टूवर्ड्स दैट पर्टिकुलर शॉप और अ सुपर मार्केट। अब एक एग्जाम्पल लेते हैं, आप ये शॉपिंग मॉल्स में जाते हैं, वहां पर छोटी छोटी शॉप्स भी होती हैं विच आर सेलिंग क्लोथ्स। तो पता है ना, बाहर पुतले होते हैं जिनको कपड़े पहना के रखे होते हैं। अब उस दुकान में वॉट एवर इज द बेस्ट पेयर ऑफ क्लोथ्स अवेलेबल, इट इज बीइंग शोन ऑन दैट स्टैच्यू। अंदर जाके आप देखोगे ना तो उतना अच्छा वेराइटी आपको नहीं मिलेगा। फिर आपको क्या बोलना पड़ता है सेलर को कि जो पुतले ने पहना है वो ही कपड़े मेरे को खरीदने, बिकॉज यू एंटर्ड द शॉप गेटिंग अट्रैक्टेड बाय द क्लोथ्स दैट वर वोन बाय द स्टैच्यू, यू आर अट्रैक्टेड बाय दैट एंड यू वॉन्टेड दैट ओनली। पर अंदर दुकान में जाके देखा तो ऐसा कोई अच्छा पेयर ऑफ क्लोथ्स अवेलेबल ही नहीं था, आपको वो स्टैच्यू वाला ही प्रोडक्ट खरीदना था। तो आपने शॉपकीपर को ये बोल दिया और शॉपकीपर भी फिर क्या करेगा, स्टैच्यू को अंदर लेके जाएगा और फिर वहां से वो कपड़े उतार के आपको देगा। डोंट वरी, खाली कपड़े स्टैच्यू नहीं पहने थे, दे आर नॉट यूज्ड क्लोथ्स, दे आर ब्रांड न्यू ओनली।
सो वो खरीदने में कोई प्रॉब्लम नहीं है. इसको डिस्प्ले पेयर बोलते हैं एंड डिस्प्ले पेयर विल ऑलवेज बी बेटर एज कंपेयर टू द अदर लॉट ऑफ क्लोथ्स दैट दी शॉपकीपर्स हैव बिकॉज दे वॉन्ट टू अट्रैक्ट द बायर्स. फाइन, आगे देखते हैं. बायर्स ट्राई टू बाय एन आइडियल सेट ऑफ प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज टू मैक्सिमाइज देयर सेटिस्फैक्शन. सीधी सी बात है, आपके सामने कितना भी डिस्प्ले कर दे लेकिन एक इंटेलिजेंट बायर होगा तो वो हमेशा ये सोचेगा कि मैं ऐसा कॉम्बिनेशन ऑफ प्रोडक्ट्स चुनूं जो मुझे मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन दे. और इसीलिए आपने ऐसे कई कॉम्बो ऑफर्स मैकडॉनल्ड्स में भी देखे होंगे, बर्गर किंग में भी देखे होंगे. अलग अलग आउटलेट्स पे इनके अलग अलग कॉम्बो ऑफर्स होते हैं. जैसे एक कॉम्बो ऑफर है कि बर्गर के साथ फ्रेंच फ्राइज के साथ कोका कोला. अब ऐसे आप अगर दो दो खरीदेंगे तो आपको सस्ते में पड़ेगा. फिर हैवमोर जैसी रेस्टोरेंट है वहां पे आप जाके फिक्स्ड लंच का ऑफर एक्सेप्ट कर लेते हैं तो वो फिक्स्ड लंच में सब कुछ आ जाता है. दो रोटी, दो सब्जी, दाल, चावल, पिकल, कांदा, नींबू, गॉट इट, कंप्लीट लंच आ जाता है. और इसको वो कॉर्पोरेट लंच बोलते हैं या एग्जीक्यूटिव लंच बोलते हैं. अगर यही चीज आला कार्ट में आप मंगवाने जाते महंगा पड़ता, लेकिन कॉम्बो ऑफर है, आप सारे प्रोडक्ट्स एक साथ उठा रहे हो जो एक दूसरे के साथ कॉम्प्लीमेंट्री है और आपको ऐसा लगता है कि वो आपको मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन दे रहा है, तो उस केस में कॉम्बो ऑफर्स होंगे और ये कॉम्बो ही कई बायर्स उठाते हैं बिकॉज दे फील आई हैव टू पे लेस एंड आई विल गेट मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन फ्रॉम दैट. सो ऑल बायर्स आर इंटेलिजेंट इनफ टू अंडरस्टैंड दिस कंसेप्ट कि उसे कौन सा सेट ऑफ गुड्स खरीदना है, कौन से कॉम्बिनेशन में उन गुड्स को खरीदना है. ठीक है, चलिए आगे देखते हैं. थर्ड कैरेक्टरिस्टिक इज कॉन्टैक्ट. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. बायर्स एंड सेलर्स हैव टू कम्युनिकेट टू कॉन्टैक्ट ईच अदर. सेलर बायर को बोलेगा मुझसे बात करो, टॉक टू मी. और ऐसी फीलिंग आपको आई होगी जब आप किसी चीप मार्केट में शॉप करने जा रहे होंगे. खैर आप तो अमीर लोग हैं तो ऐसी कोई जगह पे शायद ना भी गए हो, बट आई हैव बीन टू सच प्लेसेस वेयर इट्स एन ऑर्गेनाइज्ड मार्केट. लेकिन बहुत ही लो लेवल का मार्केट होता है, मतलब प्रोडक्ट की क्वालिटी अच्छी होती है बट दे आर सेलिंग एट वेरी लो प्राइस एंड देर इज कट थ्रूट कॉम्पिटिशन बिटवीन द सेलर्स. तो खंडेराव मार्केट चले जाओ, सिटी में जो स्टेशन है पूरी एक लाइन में पंजाबी रेस्टोरेंट्स हुआ करती थी. वहां पे जब हम खाना खाने जाते थे तो जो रेस्टोरेंट का मेन डोर होता है ना वहीं पे उनका एक बंदा खड़ा होता है और आप जैसे ही व्हीकल पार्क करोगे वो सेलर सारे बायर्स को बुलाएगा, यहाँ आओ यहाँ आओ यहाँ आओ, हमसे ये प्रोडक्ट खरीदो, इतना डिस्काउंट है, इतना सेल है, ये ऑफर है, फलाना ऑफर है, ढिमका ऑफर है, ऐसा वो बोलते थे टू अट्रैक्ट द बायर्स. सो सेलर्स विल टेक द इनिशिएटिव टू कम्युनिकेट विद द बायर्स. और बायर अगर इंटरेस्टेड नहीं है तो उसकी मर्जी, क्योंकि कंज्यूमर्स आर द किंग ऑफ द मार्केट और तुम्हें किंग से शॉपिंग करवानी है अपने प्रोडक्ट की तो उसके रिस्पॉन्स का इंतजार करना पड़ेगा. सो बायर्स एंड सेलर्स के होने से कुछ नहीं होगा, उन दोनों के बीच में क्या होना चाहिए बेटा, कम्युनिकेशन होना चाहिए. दे शुड कम इन कॉन्टैक्ट विथ ईच अदर. अब कॉन्टैक्ट में आने के दो तरीके हैं, डायरेक्ट कॉन्टैक्ट और इनडायरेक्ट कॉन्टैक्ट. तो डायरेक्ट तो आपको मालूम ही है, फेस टू फेस. बायर बोलेगा आई एम राइट हियर बाय गोइंग इनटू द मार्केट. सो सेलर्स विल कम टू नो अबाउट द प्रेजेंस ऑफ द बायर एंड दीज टू पीपल विल मीट फेस टू फेस. और दूसरा आता है इनडायरेक्ट कॉन्टैक्ट, दैट इज थ्रू टेली शॉपिंग, ऑनलाइन शॉपिंग एक्सेट्रा. जो लॉन्ग डिस्टेंस होता है जहां पे बायर को ये नहीं मालूम कि ये प्रोडक्ट उसको किसने बेचा और सेलर को भी ये नहीं मालूम कि ये प्रोडक्ट किसने खरीदा. आप जब भी जोमैटो से कोई भी खाना मंगवाते हैं तो आपको ये मालूम होता है कि ये रेस्टोरेंट से खाना आ रहा है,
Do you come into contact with the person who has made this? Do you come into contact with the owner of that particular restaurant? No. लेकिन अगर रेस्टोरेंट में खाना खाने गए, वहां पे फेस टू फेस कॉन्वर्जेशन हुआ, तो आपको मालूम पड़ेगा कि इसका ओनर ये आदमी है. ओके, सो फेस टू फेस में थोड़ी ज्यादा फेमिलैरिटी होती है. डिस्ट्रस्ट के केस में, जहां पे लोग एक दूसरे पे भरोसा नहीं करते, दे यूज टू प्रेफर फेस टू फेस कॉन्टैक्ट ओनली, डायरेक्ट कॉन्टैक्ट. लेकिन अब एक ऐसा इकोसिस्टम रेडी हो चुका है जिसमें हम किसी अनजान जगह से भी कॉमोडिटी मंगवा सकते हैं थ्रू ऑनलाइन शॉपिंग. तो वहां पे आपको बिल्कुल जरूरी नहीं है कि मालूम हो कि इस दुकान का ओनर कौन है. विदाउट नोइंग दैट, विदाउट टॉकिंग टू हिम, विदाउट कम्युनिकेटिंग टू हिम ऑल्सो, यू कैन एंटर इन टू एन इकोनॉमिक ट्रांजेक्शन. थ्रू विच कॉन्टैक्ट? इनडायरेक्ट कॉन्टैक्ट. ओके, चलिए आगे देखते हैं. फोर्थ, दैट इज प्राइस. ओके, ऑफकोर्स प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट मस्ट बी डिसाइडेड एट अ गिवन पॉइंट ऑफ टाइम. क्योंकि पहला ही क्वेश्चन बायर सेलर को क्या पूछेगा आफ्टर सिलेक्शन ऑफ द प्रोडक्ट, कि दिस विल कॉस्ट मी हाउ मच, हाउ मच डू आई हैव टू पे फॉर दिस. तो सेलर के पास उसका जवाब होना चाहिए कि ये प्रोडक्ट ये भाव में मैंने बेचने के लिए रखा है. कई बार सेलर और बायर एक दूसरे को जानते हैं, तो उस केस में सेलर क्या जवाब देगा, तमे समझीने आपी दो ने. पर वो समझीने आपी दो मतलब कितना, तो भी वो बायर तो पूछेगा ना, भाई नहीं नहीं मुझे क्या मालूम कि ये प्रोडक्ट कितने का तुम बेच रहे हो. कोई स्टैंडर्डाइज प्रोडक्ट है जिसपे MRP लिखी हुई है और बायर और सेलर के रिलेशंस अच्छे हैं, सो MRP में बायर खुद से ही 5% 10% डिस्काउंट करके सेलर को पेमेंट कर देता था, वो पहले चल जाता था. लेकिन अब बायर इतनी हल्का टाइप पे उतर आए हैं कि कोई सेलर बायर को ये फ्रीडम देना ही नहीं चाहता टू डिसाइड द प्राइस. सो प्राइस इज डिसाइडेड वेल इन एडवांस, इट इज कम्युनिकेटेड टू द बायर, एंड आफ्टर दैट ओनली द बायर विल बाय द प्रोडक्ट्स. ओके, उसके बाद द प्राइस ऑफ प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज डिपेंड अपॉन द डिमांड मेड बाय द बायर्स एंड सप्लाई डन बाय द सेलर्स. क्योंकि प्राइस तो सेलर मैक्सिमम नक्की कर लेगा, लेकिन वो मैक्सिमम पे सामान बिकना भी तो चाहिए ना. बोला था मैंने डिस्कस करेंगे आज ही, वो वक्त आ गया है. सो इफ सप्लाई इज मोर एंड डिमांड इज लेस, तो याद करो इक्विलिब्रियम प्राइस को नक्की करने में हम क्या करते थे, जब सप्लाई ज्यादा और डिमांड कम सरप्लस गुड्स, तो वी हैड टू रिड्यूस द प्राइस ताकि डिमांड बढ़े. ऑन द अदर हैंड इफ डिमांड इज मोर एंड सप्लाई इज लेस, तो आप क्या करते थे, प्राइसेस को बढ़ाते थे. ओके, सो ये इक्विलिब्रियम प्राइस नक्की कैसे होती थी, बाय इंटरसेक्शन ऑफ डिमांड एंड सप्लाई. और वो प्राइस लॉन्ग लास्टिंग होगी, क्योंकि ना ही कोई सरप्लस है ना ही कोई स्केर्सिटी है. प्राइस उसके ऊपर गया तो सरप्लस आएगा, और प्राइस उसके नीचे गया तो शॉर्टेज आएगा. ये हम अच्छे से समझ चुके हैं चैप्टर 4 सप्लाई में, लास्ट आंसर हमने यही देखा था. ओके, सो इक्विलिब्रियम प्राइस नक्की होगी और वही प्राइस लंबे समय तक चलेगी. ओके, आगे देखते हैं. फिफ्थ पॉइंट एंड द लास्ट, इंफॉर्मेशन अबाउट मार्केट सिचुएशन. ओके, लेट अस सी. बायर्स एंड सेलर्स मस्ट बी वेल इन्फॉर्म्ड अबाउट द करंट मार्केट सिचुएशन. और सभी को इंफॉर्मेशन है, सेलर कई बार चौंक जाते हैं और बायर को ये पूछते हैं कि आपको इतना सारा नॉलेज कहां से है, लेकिन वो डायरेक्टली ऐसा नहीं बोल सकते. तो अच्छे शब्दों में वो बायर को ये स्टेटमेंट बोलेंगे, यू सीम वेरी वेल इन्फॉर्म्ड. बायर का जवाब क्या आता है, या आई नो एवरीथिंग. परफेक्ट कॉम्पिटिशन में भी हमने यही देखा था कि बायर्स एंड सेलर्स हैव परफेक्ट मार्केट नॉलेज. उसी को डिटेल में आने वाले लेक्चर्स में देखेंगे हम इसी चैप्टर में. ओके, आगे देखते हैं. डिसीजंस रिलेटेड टू प्रोडक्शन डिस्ट्रीब्यूशन एंड परचेज कैन बी टेकन ड्यूरिंग टाइम्स ऑफ रिसेशन इन्फ्लेशन नेचुरल एंड मैनमेड कैलामिटीज. मतलब डिसीजन लेना सेलर को बायर को आना चाहिए, उनके डिसीजंस उनके बिहाफ पे दूसरी पार्टी नहीं ले सकती,
चाहे फिर वक्त अच्छा हो या बुरा, डिसीजन मेकिंग कैपेसिटीज उस व्यक्ति में होगी हु इज वेल इन्फॉर्म्ड। सो वेदर इट इज टाइम ऑफ रिसेशन, डिप्रेशन, रिकवरी और बूम, याद आया, बूम, रिसेशन, डिप्रेशन, रिकवरी, अगेन बूम, क्या था ये, कहां देखा था, चैप्टर 2 में, फेजेस ऑफ ट्रेड साइकिल थे ये। वक्त चाहे अच्छा हो या बुरा, डिसीजन मेकिंग लगातार होना चाहिए फ्रॉम द बायर्स पॉइंट ऑफ व्यू एज वेल एज फ्रॉम सेलर्स पॉइंट ऑफ व्यू। सो डिसीजन रिलेटेड टू प्रोडक्शन एंड डिस्ट्रीब्यूशन इज ऑफ द सेलर एंड परचेजेस इज ऑफ द बायर, विच कैन बी टेकन ड्यूरिंग टाइम्स ऑफ रिसेशन, इन्फ्लेशन, नेचुरल एंड मैनमेड कैलामिटीज। और ये चालू रहना चाहिए क्योंकि इंफॉर्मेशन दोनों पार्टीज को है अबाउट द मार्केट सिचुएशन। तो सेलर अगर कोई प्रोडक्ट महंगा बेच रहा है तो बायर को मालूम है कि ये महंगे में क्यों बेच रहा है, क्योंकि मार्केट में क्या है, इन्फ्लेशन है, डिमांड इज ग्रेटर देन सप्लाई। और कोई सेलर सस्ते में बेच रहा है तो वो सस्ते में क्यों बेच रहा है, बायर जानता है कि करंटली देयर इज डिप्रेशन। अंडरस्टूड? सो कहीं पे कुछ भी छुपा हुआ नहीं होना चाहिए। एक मार्केट की अच्छी क्वालिटी ये भी है कि इट इज ट्रांसपेरेंट एंड बोथ द पार्टीज नो अबाउट द करंट मार्केट सिचुएशन एंड नोइंगली दे एंटर इनटू अ ट्रांजैक्शन विद ईच अदर। ओके, अंडरस्टूड? कोई डाउट? अगर कोई डाउट है तो नंबर आपकी स्क्रीन पे है 8000770202। प्लीज ड्रॉप अ मैसेज और गिव अ कॉल, आई विल रिवर्ट बैक विद इन 24 आवर्स। ओके, तो बस फिर आज के लिए इतना ही। ओके, बाय।